मैं कुछ नहीं थी, मैं रेलवे पे भीख मांगने वाली बाई। मेरे पास एक 10 दिन का मेरा बच्चा था और मेरे को सबने हकल दिया था। तब मैं रेलवे में भीख मांगती थी, गाना बोलती थी और गाना बोलने के बाद मेरे को खाना मिलता था। वो खाना मैं बांटते बांटते अनाथों की माँ हो गई। दूसरों को खिलाया, मेरा पेट भर गया। अपन खाते तो विकृति होती, जब दूसरों को देते तो संस्कृति बनती। अपन ने देना सिखाया बाबा, बस देना सीखा। इसका नाम अपना धर्म है, जीना है। इसलिए मैं बोलती कि ये कोई बात नहीं। यादें हैं आपके वादे हैं, यादें हैं आपके वादे हैं, इससे जिंदगी नहीं कटती, ये तकला दो इरादे हैं। फिर भी दिल में खुशी है, आज तो है क्योंकि आपके साथ हूं मैं। दिल में खुशी है, जिंदगी में बहार है, मैं मर नहीं सकती अभी क्योंकि आपका इंतजार है।